चिरी मेरी धूम धड़ाका। ओके, इस साइड वाला फॉरवर्ड कीजिए, साइड वाला बैक करो। यस, कम ऑन। यस यस, मन लगा के और जोर लगा के। हाँ, मन लगा के पैडल करना। जोर लगा के। ओके, स्टॉप। बस अब गोल गोल घूमिए। ओके, 3 टाइम चेस करो। अच्छा, एक बात और बताइए। बोलो, झांसकर देवता की, झांसकर देवता की, झांसकर देवता की। बोलो, चिरी मेरी धूम धड़ाका। वेरी गुड। एक बात बताइए। हाँ सर। हम लोग इधर चले, अगर इधर भी तो थोड़ा सा जा सकते हैं क्या? नहीं, अप स्ट्रीम दे तो फिर आपको मेहनत करना पड़ेगा, पर नहीं जा पाओगे। अप स्ट्रीम डाउन में है ना पानी, जेट बॉडी जाता है अप स्ट्रीम के लिए। ओके, बैक पैडल, पीछे से आगे। यस, पीछे से आगे। यस, कम ऑन। बैक पैडल। यस, ओके, स्टॉप। बोलो हिप हिप। यस, खत्म आ गया। ओके, बैक पैडल। नहीं सर, उसमें हवा चल रहा है ना, हम लोग फिर पुल पे चले जाएंगे हवा में। हाँ, ओके, स्टॉप। हाँ, वीडियो बन रही है, ओके, बैक पैडल, बैक। यस, बैक। यस, बैक। यस, बैक। यस, बैक। हिप हिप। यस, पीछे वाला भी खड़े हो जाओ, कमान, कोई दिक्कत नहीं। दिखता आप पूरे रहो पर, लेकिन यस, कुछ कमान, थोड़ा डांस तो कर लो। मैडम, आप भी खड़े हो जाओ। मैडम तो ऐसे ही परेशान। यस, साइड 2 में खड़े हो जाओ ऊपर। हाँ हाँ, नहीं जरूर, बैलेंस बनाओ, यहाँ पे कोई झटके नहीं लगेंगे। यस, ऐसे ही। यस, कम ऑन। हिप हिप। यस, इस साइड वाला बैक पैडल करो। आप फॉरवर्ड करो सर। यस यस यस। ओके, स्टॉप। कम ऑन। हाँ, बाकी यस। चलिए, पीछे वाले आप लोग खड़े हुए डांस करो सर। कोई नहीं, ऐसे ही चलो। यस, ओके, पैडल फॉरवर्ड। चलो सारे गाओ, चलो। कम ऑन, सारे गाओ। अरे पुराने गाने भी लगा दीजिए यार, क्या दिक्कत है? यस, पीछे से आगे, कम ऑन। ओके, स्टॉप। बोलो हिप हिप। यस, पीछे वाला खड़े भी हो सकते हैं आप। आप जूते पहन जाएंगे ना, आप जूते नहीं पहन के खड़े हो सकते हैं। हाँ, खड़े हो जाओ, कोई नहीं, आपके जूते पहन सकते, कोई नहीं, थोड़ा आपको हो सकते हैं। बोलो हिप हिप। यस, आप बैठ जाओ, आपको जूते पहन जाएंगे। यस यस, अरे कुछ नहीं हुआ है। चलिए, कम ऑन। यस, हिप हिप। यस, कम ऑन, हिप। यस
पीछे वाला ऊपर खड़े हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ यस कम ऑन, खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, कम ऑन। नहीं नहीं वो पीछे वाले यस ओके ओके स्टॉप। वो आगे से पीछे बोलो ओके बैक पैडल पीछे से आगे, पीछे से आगे यस, पीछे से आगे यस। हाँ बैक बैक कम ऑन पीछे से आगे यस, पीछे से आगे यस, पीछे से राज कर दिया ताकि यस। ओके पैडल फॉरवर्ड, आगे से पीछे यस, आगे से पीछे चलो यस आगे से पीछे कम ऑन। ओके स्टॉप, ओके स्टॉप। ओके मैं बोलूंगा चिरी मेरी धूम धड़ाका, जैसे पैडल पकड़ा ना दोनों हाथ से हु हाँ जब मैं बोलूंगा बोलो चिरी मेरी धूम धड़ाका, बोलो चिरी मेरी धूम धड़ाका। वेरी गुड वेरी गुड। वो तो पानी का फ्लो है तो चल ही रहा है। ओके बैक पैडल, बैक पीछे से आगे यस यस, पीछे से आगे यस कम ऑन। अच्छा डायरेक्शन चेंज हो रहा है। यस यस ओके बैक, ओके स्टॉप, बोलो हिप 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 यस। इसमें आप मत सोचना कि नहीं आएगा, इसमें ये इतना ये पूरा आता है। नहीं आएगा तो ये जो ड्रोन होता है ना ड्रोन, ये गोप्रो ही लगता है ड्रोन पे। तो हाँ वो तो ऐसे में लगता है ऐसे, अब ये ऐसे में, तो ये ऐसे में एक बार ऐसे हाँ किसके ऊपर नहीं या सभी दिखते हैं सब इसमें। बोलो हिप हिप ओके पैडल फॉरवर्ड, आगे से पीछे ओके स्टॉप। आप लोगों ने तीनों ने जूते पहन के पीछे हाँ खड़े भी हो सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। फोटो वीडियो के लिए खड़े हो सकते हैं आप। हाँ कम ऑन डांस भी कर सकते हैं आप जब जो है यस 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 कम ऑन। बोलो चिरी मेरी धूम धड़ाका, बोलो चिरी मेरी धूम धड़ाका यस। ओके इस साइड वाला बैक पैडल करो, इस साइड वाला फॉरवर्ड कीजिए। आप बैक करो, आप फॉरवर्ड कीजिए आगे से पीछे या आप पीछे से आगे करो यस। उल्टा कर रही हूँ पीछे से यस करो। ओके स्टॉप, वेरी गुड। माउंटेनिंग का पूरा फोटो आ जाएगा वीडियो ऊपर का। हिप हिप यस।